Hey, how's it going? I hope you're all happy. So welcome back to a new video, baby. और अब ये जो लकड़ी है, तो आपको और एक प्यारा सा चीज दिखाओ। ये देखो, दिख रहा है? तो आज मैं बनाऊंगा एक बसक्राफ्ट शेल्टर और उसके लिए मुझे जाना पड़ेगा जंगल के अंदर और एक सही प्लेस ढूंढना पड़ेगा एंड फिर उधर बनाऊंगा। सो लेट्स गो। चलो धीरे धीरे आगे चलते हैं एंड एक प्लेस ढूंढते हैं जहाँ मैं अपनी शेल्टर बना सकूँ। चारों तरफ आप देखोगे तो कहीं भी शेल्टर बना जा सकते हैं क्योंकि ये जो प्लेस है ये बिल्कुल बॉम्ब है। आई मीन बसक्राफ्ट शेल्टर बनाने के लिए ये बिल्कुल सही प्लेस है। लोग ऐसा कहते हैं कि राजस्थान में पानी नहीं है, तो अभी आप देखोगे तो चारों तरफ पानी जम गया है क्योंकि राजस्थान में जो बारिश का सीज़न है वो बिल्कुल ऑन हो चुका है और अभी लगातार हर रोज़ बारिश हो रहा है। डूट, ये जो मेरा पीछे जो प्लेस देख सकते हो, मुझे लगता है कि ये बेस्ट प्लेस है बसक्राफ्ट शेल्टर बनाने के लिए क्योंकि इसके ऊपर जो पेड़ है, मैं अगर उसका छोटा छोटा टेनिया काट दूंगा तो वो एक ऐसा शेल्टर टाइप का शेप आएगा और उसके नीचे फिर मैं अपना बसक्राफ्ट शेल्टर इजी से बना सकूँ। तो चलो पहले सेट करते हैं के लिए। और डूट, एक बात तो है, इधर मच्छर बहुत ज़्यादा है, सच में बहुत ज़्यादा मच्छर है, काट रहा है बहुत। तो जल्दी से जल्दी हमारा जो बसक्राफ्ट शेल्टर है वो बना लेते हैं। और डूट, सबसे पहले मैं निकालूंगा मेरा ये हैंड ग्लव्स और आपको ये ग्लव्स पहनना ज़रूरी है क्योंकि ये जो पेड़ देख सकते हो चारों तरफ, ये सब इंग्लिश बाबले की पेड़ है और अगर ये ग्लव्स आप नहीं पहनोगे तो ये आपके हाथ में घुस जाएगा और आप जख्मी हो जाओगे। तो डूट, आप सही है, ये जो ग्लव्स देख सकते हो इसकी वजह से ये पेड़ में जितने सारे कांटे ये मेरा हाथ में नहीं लगेंगे। तो डूट, अभी मैं निकालूंगा मेरा एक्स को। ये जो प्लेस है देख सकते हो, ऑलमोस्ट मैंने इसे क्लियर कर दिया, लेकिन फिर भी नीचे बहुत सारे कांटे पड़े। पहले वो कांटा साफ करना पड़ेगा एंड फिर बनाना पड़ेगा।
और जितने सारे कांटे पड़े थे वो तो मैंने साफ कर लिया। और आप पहला काम जो है, मुझे एक लकड़ी कटना है और जिसके ऊपर के साइड ऐसे भी शेप का हो, ताकि मैं दूसरा कई लकड़ी उसके ऊपर अगर ऐसे रख दूँ तो वो सेट हो जाए। तो चलो पहले ऐसे 2 लकड़ी काट के लाते। तो देख सकते हो बारिश भी आने वाला है, तो जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी करना पड़ेगा। लेट्स गो। और डूड ये जो लकड़ी है, इसके नीचे का जो साइड है कुछ ऐसा करना पड़ेगा ताकि जल्दी से मिट्टी के अंदर चले जाए। और डूड 2-3 सिंपल लकड़ियाँ भी चाहिए उसके ऊपर देने के लिए। आसमान में बादल देख सकते हो, बारिश भी हो रहा है, जितना जल्दी हो सके मुझे करना पड़ेगा। जितने सारे लकड़ी की ज़रूरत था वो मैंने लाया। अभी चलो जल्दी से बनाते हैं। सबसे पहले ये जो 2 लकड़ी है तो इसे पहले मिट्टी के अंदर सेट करना पड़ेगा। और अब ये जो 2 लकड़ी है इसको दे दूंगा इसके ऊपर इस तरह से। और अभी ये जो लकड़ी है इसको काट के इसके ऊपर दे दूंगा कुछ ऐसे। तो डूड देख सकते हो हमारा जो शेल्टर है तो उसका शेप तो मैंने दे दिया, और इसके ऊपर अभी छोटे छोटे लकड़ियाँ भी देना है और लाना है कुछ पत्ते, ताकि बारिश के टाइम अंदर पानी ना आए। तो डूड मेरे कैंप के साइड में देख सकते हो एक छोटा सा पेड़, तो मुझे लगता है कि ये सही रहेगा क्योंकि इसमें कांटे भी नहीं है और ये ऊपर देने के लिए बिल्कुल सही है। साउंड सुन सकते हो, ये मोर है, कितने गंदी तरीके से चीख रहा है। चलो अब इसको छोटे छोटे करते हैं एंड शेल्टर के ऊपर दे देते हैं। तो डूड देख सकते हो हमारा जो शेल्टर है वो तो रेडी हो चुका है, लेकिन इसके नीचे अभी भी मिट्टी है, तो इधर बैठने के लिए बहुत सारे घास लाना पड़ेगा और इधर देना पड़ेगा ताकि कुछ बेड टाइप का बन जाए। तो डूड चलो अभी जो घास है वो इसके नीचे बिछा देते हैं। देख सकते हो पूरी अच्छी तरीके से मैंने इसके ऊपर जो घास था वो बिछा दिया। अब ये कुछ बेड जैसा लग रहा है। तो डूड इस ठंडे ठंडे मौसम के अंदर एक कप कॉफ़ी तो बनता है, क्यों।
चलो कॉफ़ी जब तक रेडी होता है तब तक आसपास के एरिया से थोड़ा सा घूम के आते हैं। तो डूट आपको एक पेड़ दिखाता हूँ जिसमें कांटे के अलावा आपको कुछ भी नज़र नहीं आएगा, देख सकते हो। ओह डूट आपको और एक प्यारा सा चीज़ दिखाओ, इधर हो, ये देखो, दिख रहा है, ये रहा एक बार्ड का घोंसला दिख रहा है आपको। अभी अभी 2-3 बार्ड इधर बैठा था, मैं जब आया तो उड़ गया वो। दूर से ही देख लो, मैं उनको डिस्टर्ब नहीं करना चाहता। कितना प्यारा लग रहा है ना। तो ये बनाने में बहुत मेहनत लगता है, तो आपको भी एक काम बनता है कि ये चैनल को सब्सक्राइब करना और एक प्यारा सा लाइक कर देना। सो आज के लिए बाय बाय।